भाई लोग ये है स्प्लेंडर गाड़ी, इसमें ऑयल प्रॉब्लम था। ये है ऑयल पंप, ये है हेड पर मोबिल जाने वाला छेद, जो कि ये काम नहीं कर रहा था। काम किस लिए नहीं कर रहा था वो भी हम बता रहे हैं आप लोग। ये है ऑयल पंप गरारे, जो कि ये नस तो रहा है, लेकिन यहाँ से नीचे से ये देख रहे हैं, ये टूटा हुआ है। खाली ऊपर से नजर आता है, नीचे से नहीं नजर आता है। जब एकड़ा खोल करके हम बदलेंगे, उसके बाद वो काम करने लगेगा। इसी कारण से हाफ इंजन खोलना पड़ा है। मोबिल रहते हुए भी गाड़ी बैठ गया है। आप लोग भी जब इंजन के काम करेंगे तो मतलब इस पर ध्यान रखिएगा कि ये सही रहना चाहिए। अगर ये गड़बड़ रहेगा तो काम नहीं करेगा।